हेलो, मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ बहुत सारा प्रोडक्ट लेकर के। देख ही रहे हो कितना सारा है। कर लेते हैं प्रोडक्ट को साइड। तो आप सब कैसे हो? एकदम मस्त मौला, एकदम अच्छे रहना, खुश रहना और सबको खुश रखना। दुखी मत करना किसी को भी, ठीक है? किसी को भी दुखी नहीं करना। दुखी होने से बहुत दुखी मन हो जाता है। तो फिर चलो करते हैं प्रोडक्ट स्टार्ट। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाती हूँ जो आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लगता है। तो जल्दी से करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा। तो जेन्युइन रिव्यू के साथ में स्टार्ट कर ही देती हूँ, थोड़ा कम बक करके। चलिए करते हैं। सबसे पहला प्रोडक्ट यहाँ पे ओपन, जिसका प्राइस है 923। ये आया है इसमें बाथरूम के लिए आपका हैंड वॉश एंड टूथब्रश, ये सब के लिए आपको मिल रहा है। ये बहुत ही अच्छा सा कॉपर कलर, मतलब रोज गोल्ड कलर है। देखो क्या चमक कर रहा है, एकदम रोज गोल्ड कलर है। बहुत ही सुंदर सा इसका लुक है। और ये खुलता कैसे है भैया? यहाँ से ये देखो, ये खुलता है। क्या चकाचक कर रहा है, एकदम मस्त है प्रोडक्ट। तो ये बहुत प्यारा लग रहा है देखने में। ये भी बहुत क्यूट सा, मतलब ये कॉम्पैक्ट छोटा सा है बट बहुत अच्छा है। क्वालिटी बहुत सुंदर है। ऐसा नहीं है कि ये फाइबर का बना हुआ है तो बेकार है, बिल्कुल भी नहीं। क्वालिटी बहुत अच्छा है। बट मुझे लग रहा है प्राइस थोड़ा हाई है। इसका प्राइस लिखा हुआ 1599। बाप रे बाप। ये अच्छे ब्रांड का है। देखो, देख रहे हो यहाँ पे ब्रांड का नाम भी लिखा हुआ है। बहुत ही अच्छा, मैं नहीं बोलने वाली। ये देखो, कुचुक हैंड वॉश करने के लिए बहुत ही बढ़िया है। मतलब दिन का शुरुआत करना है हमको आज। ये मॉर्निंग हो गया हमारा स्टार्ट। तो इसे लेने के लिए जाकर के फटाफट से जाकर के डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, डिटेल मिलेगा। प्राइस जो है स्क्रीन पे दिख जाएगा। और ये कलर बहुत ही खूबसूरत है इसका। तो प्यारा प्रोडक्ट है, अगर जरूरत है तो ले सकते हैं। अब नेक्स्ट आता है आइटम, जिसका प्राइस है 573 रुपीज। कितना क्यूट है, देखो कितना खूबसूरत सा ये टी पॉट आया। और भारी भरकम सा है एकदम, बहुत एकदम हैंड पेंट है ये कितना क्यूट है, बहुत क्यूट लग रहा है देखने में। तो बहुत ही सुंदर है। ये सेरेमिक का बना हुआ, एकदम फ्लैट है। ये लोअर देखिए एकदम फ्लैट है और ये सेरेमिक है। बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा। हैंडल देख लो, कलर देख लो, बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। तो इसका प्राइस मैंने आपको कर दिया है स्क्रीन पे शेयर, बता भी दिया है। डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, बाकी डिटेल मिल जाएगा प्राइस स्क्रीन पे। देखो क्या मॉर्निंग हो रहा है, मतलब ब्रश कर लिया, अब चाय पीना है। कप चाहिए ना, देखती हूँ इसमें कप मिलता है कि नहीं। चलो करते हैं नेक्स्ट आइटम। 793 रुपीज। 793 रुपीज, ठीक है। रिपीट एंड रिपीट एंड रिपीट। चाय तो नहीं इसमें, लेकिन कुछ बन जाएगा। देखो क्या है, ये है एनोडाइज्ड बर्तन। कितना क्यूट लग रहा है देखने में। वाह, ये छोटा सा पॉट आया है, बहुत क्यूट है। ये एकदम टोटली हार्ड एनोडाइज्ड है। ये बहुत ही सुंदर आइटम है, बहुत प्यारा। अगर इसका ढक्कन हो जाता तो सोने पे सुहागा हो जाता, लेकिन मेरे पास में ढक्कन है, मैं यूज़ कर लूँगी। और ये मेरा बड़ा पॉट से का ये ना मिनिएचर है, जैसा लग रहा है मिनिएचर है। बहुत क्यूट है, बहुत क्यूट। मैं क्या ही बोलूँ इसके बारे में। और बहुत अच्छा प्राइस भी है इसका, मतलब प्राइस ज़्यादा नहीं है, आप इसके साथ में जा सकते हैं। बहुत ही प्यारा प्रोडक्ट है, नॉन स्टिक से बहुत ही बेहतरीन होता है ये हार्ड एनोडाइज्ड। इससे क्या होता है ना, खाना स्टिकी भी नहीं होता है, स्टिक भी नहीं करता है और फ़ायदा भी है। चलिए अब करते हैं नेक्स्ट आइटम का रिव्यू और इसको करते हैं साइड में। इसका प्राइस है 166 रुपीज़। बस इतना पैक करके क्या है, कौन सा डिज़ाइन का पैक करता है यार।
फाइनली। हाँ, हे बाबा रे बाबा रे बाबा, मोड़ गया हम। हाँ, देख लो जरा, इतना करने के बावजूद ये देखो चूर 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 हो के आया है। अब इस पे मेरे को आ गया एक शायरी याद, मैंने कहीं पे सुना है। पहले तो इसका हम तारीफ करते हैं, बहुत खूबसूरत, दाम भी बहुत कम है, बहुत अच्छी चीज़ है। चाय पीना था मुझे, बट दिल दुख गया है, एक तो गया इसमें से, तो कहाँ से पिएगा मेरा जनुआ इसमें चाय, ये तो टूट गया। तो ये है जनुआ, ये हूँ मैं। तो शायरी सुनना है आपको, पहले जा कर के अगर इसको बाय करना है तो फटाफट से जा कर के बाय कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, डिटेल मिल जाएगा आपको, और प्राइस जो है आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। क्योंकि आपका सामान टूटा हुआ नहीं आएगा, हम तो इसको वापस कर देगा और पैसा ले लेगा, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत है, इतना कम प्राइस में ये दोनों कप मिल रहा है आपको, बहुत प्यारा है। तो इसको करते हैं अभी फ़िलहाल के लिए साइड, क्योंकि ये टूटा हुआ है, ठीक है। फिर भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है, आपको नहीं मिलेगा टूटा हुआ, बहुत कष्ट करके मैंने खोला है। इसका ये मतलब नहीं है आप बाई करेंगे, लेकिन हाँ चीज़ बहुत अच्छा है, आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो आपको शायरी सुनना था, टकी लगा के बैठे होंगे, हमको पता है। कमेंट करो तो फटाफट से, शायरी सुनना है कि पहले मेरे को शायरी याद तो आ जाए, भूल गई हूँ मैं आधा। करते करते कहीं याद आ जाएगा तो मैं आपको सुना ही दूँगी, ठीक है। और आप लोगों में से कौन कौन है जो शायरी करता है, ठीक है। अगर शायरी करते हो तो प्लीज़ मेरे को सुनाना, आजकल बहुत सुनने का मन करता है मेरे को शायरी। ये भी पैकिंग आया है अच्छा होकर के, लेकिन बहुत सारा गत्ता गुत्ती इसमें डला हुआ है, तो इसको खोल लेते हैं। और इसका प्राइस नहीं बताया क्या मैंने आपको, 289 रुपीज़, 289 रुपीज़ में आया है। ये देखो, गुड मॉर्निंग है ना, गुड डे है, गुड डे गुड डे। ये मेरे पास में 2 पीस का है सेट, ये मिला सिंगल आपको कितना, 289 रुपीज़, ठीक है। तो अगर आपको चाहिए ये ब्रेड टोस्ट वगैरह खाना है या फिर इस तरह से कुछ सजाना है, तो बहुत खूबसूरत लगने वाला है, बढ़िया बा एकदम ब्रेड लग रहा है देखने में, तो आप ले सकते हो, बहुत प्यारा प्रोडक्ट है। तो इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करना पड़ेगा, डिटेल मिलेगा एंड प्राइस स्क्रीन पे। इसका प्राइस है 138 रुपीज़। तो यहाँ पे मिलता है 2 आपको, बहुत ही अच्छा सा बेसिन के साइड में आप इसको लगा दीजिए। इसको इस तरह से यहाँ पे ऐसे करना है, ढुका देना है, ये देखिए। और इसको ना ऐसे लगा के और कहीं पे ऐसे टपक से ऐसे चिपका दीजिए। तो जितना भी आपका डर्ट वगैरह मतलब किचन का वेस्ट वगैरह जो भी है वो सब इसमें ड्रेन होकर के निकल जाएगा। और इसको उठाइए और डस्टबिन में डाल दीजिए। तो किचन का जो बेसिन है ना वो आपका बिल्कुल भी गंदा नहीं होने वाला, इसलिए मैंने ये मंगाया है। पैक ऑफ 2 मिल रहा है, प्राइस तो मैंने आपको बता ही दिया है, साथ में ये मिल रहा है वैक्यूम 2 तो, ठीक है। प्राइस मैंने आपको बता दिया है, जाकर के आप फटाफट से जाकर डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, डिटेल मिल जाएगा एंड प्राइस स्क्रीन पे आपको दिख जाए। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये आपको स्ट्रेनर मिल रहा है, ठीक है। स्ट्रेनर ही है एक तरह का, क्योंकि वो जो भी किचन का वेस्ट होता है वो गीला गीला जो बेसिन में रहता है खाना वाना वो या छिलका वगैरह वो सब उसमें चाय पत्ती ये सब जाके फंस जाता है, तो उसके लिए ये बेस्ट है, ठीक है। इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करो, डिटेल मिलेगा, प्राइस स्क्रीन पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आइटम पे आते हैं हम, जिसका प्राइस है यहाँ पे 286 रुपीज़। खोल ले। हाँ, तो शायरी सुनना था ना आप लोग को, तो सुनाते हैं। लोग पूछते हैं मुझसे कि कितना टूटे हो। लोग पूछते हैं मुझसे कि कितना टूटे हो, कहो तो जोड़ दूं। अरे जाके बताए कोई इन्हें, जोड़ा तो टुकड़ों को हो जाता है। हम तो यहाँ चूर चूर हुए हैं। मुझे ये शायरी इतना अच्छा लगता है कि क्या ही बताऊँ, मुझे मतलब मेरे दिल को छू गया है, इसलिए मैं याद करके रखी हूँ। इतना देर से भूल गई थी, इसलिए सोची कि आपको सुनाने के लिए प्रॉपर याद करके सुनाऊँ, नहीं तो कचरा हो जाएगा। ऐसे मैं ज़्यादा बोलती नहीं हूँ इसके बारे में, ऐसे बहुत बोलती हूँ, ये मत सोचना कि नहीं बोलती हूँ, बोलती बहुत हूँ, बट ये सब नहीं आता है मुझे बोलना।
सजा के बोलना नहीं आता है, ठीक है। जो भी मन में आता बक देती हूँ, वही आता है। तो ये जो है ना चूर चूर हुए हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके बताइएगा, और ये कप कैसा लगा आप ये भी कमेंट करके बताइएगा। इसका प्राइस भी बहुत बढ़िया है, जाकर के डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, डिटेल मिलेगा। टन टन और बाय कर लीजिए। कितना खूबसूरत है, ब्लू एंड वाइट कलर में है, सुंदर है, बहुत प्यारा है, बिल्कुल मेरे जैसे। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट आइटम की तरफ में, जिसका प्राइस है 699। हमारा आज का मौसम यहाँ का ना इतना खूबसूरत है कि मैं क्या बताऊँ। बारिश हो रही है, पूरा अंधेरा है और झिम झिम बारिश हो रही है। भाई इसमें ना कहीं घूमने जाने का मन होता है। कहाँ घूमने जाएं, काम इतना है कि क्या ही ज़िंदगी बन गया है। काम करो भाई, सिर्फ काम करो और कुछ नहीं। तो ये आया यहाँ पे आपका 699 ना, यही बताया ना मैंने आपको प्राइस 699। यस 699 में आपको मिल रहा है यहाँ पे सेरेमिक का एक क्या बोलते हैं इसको, आप बताओ क्या बोलते हैं इसको, हैंड वॉश का जार। इसको कौन बेवकूफ़ के जैसे, देखो इसके अंदर फंसा दिया, बड़ा बेवकूफ़ है यार जो भी इसको डाला है। ये देखो ये मिल रहा है आपको हैंड वॉश का जार, पॉम पॉम। ये देखो कितना खूबसूरत है ना। और ये देखो ये सोप के लिए है, ठीक है, और ये टूथब्रश वगैरह के लिए है, ठीक है। टूथपेस्ट एंड टूथब्रश, ठीक है। बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है, सेरेमिक का बना हुआ है। तो इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, डिटेल मिलेगा। प्राइस जो है आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट आइटम की तरफ में, जिसका प्राइस है 282 रुपीज़। 282 रुपीज़। ये देखिए यहाँ पे आया सेरेमिक का आपका लीफ ट्रे, इसको मैं बोलती हूँ लीफ ट्रे। ये देखो कितना खूबसूरत है ना, बहुत ही सुंदर सा एकदम लीफ सा बना हुआ है। ये तीनों अलग अलग साइज़ है, ये देखिए तीनों अलग अलग साइज़ है, बहुत सुंदर है आइटम। सामने से चेक कर लीजिए। तो इसमें आप सॉस वगैरह या फिर कुछ सर्व करना चाहते हैं स्नैक्स आइटम के लिए, तो बहुत बेहतरीन है। इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, डिटेल मिलेगा। प्राइस आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट आइटम की तरफ में, जिसका प्राइस है 266। बहुत अच्छा सा कंटेनर है, ये भी मेरे पास में है। ये बड़ा है, छोटा मंगा लिया मैंने। तो ये बहुत काम का चीज़ है, किचन में जितना भी रहे कम है। पता नहीं कितना मसाला कितना सामान होता है, और टाइम टू टाइम चेंज करना भी चाहिए। तो ये स्टील का मिल रहा है आपको, एयर टाइट पूरा कंटेनर। जैसे कोई भी आपको भजिया वगैरह ये सब रखना है ना स्नैक्स आइटम का, तो बिस्किट्स कुकीज़ वगैरह आप इसमें रख सकते हैं। ऊपर से दिखाई भी देगा और एयर टाइट है पूरा, लॉक भी बहुत बढ़िया है। तो स्टील का है बना हुआ। तो इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, डिटेल मिलेगा। एंड प्राइस जो है आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। बहुत बढ़िया आइटम है। आते हैं हम नेक्स्ट आइटम के साथ में। प्राइस क्या है, प्राइस है 198 रुपीज़। ये देखिए 198 रुपीज़ में ये बहुत काम का चीज़ है। ये स्टैंड आप किचन में लगा दीजिए, और इसमें ना आप वो बेलन चकला जो भी है रख सकते हैं, कप्स वगैरह रख सकते हैं। एंड ये स्टैंड भी बहुत अच्छा है। आप कोई भी खाना गरम बना करके इसके ऊपर में रख सकते हैं। नीचे का जो सरफेस है आपका डाइनिंग टेबल का ख़राब नहीं होगा। स्क्वायर शेप में आ रहा है, बहुत सुंदर सा। नीचे में इसका रेड कलर का ग्रिप बनाया हुआ है, ताकि आपका जो आइटम वगैरह है ना वो ऊपर की तरफ है इस तरह से, तो बहुत अच्छा लुक देता है। तो इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, डिटेल मिलेगा। एंड प्राइस जो है स्क्रीन पे देखिए। बेलना रखने के लिए यहाँ पे है, और यहाँ पे आपका वो चकला वगैरह सब इसके अंदर में आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेलना चकला के लिए देखिएगा, अक्सर किचन में ना कहीं पे भी उसको ठूस देते हैं हम लोग, तो उसका भी कोई इज्जत है भैया, उसी से हम रोटी वोटी खाते हैं। तो उसको भी थोड़ा सा बना के रखो, है ना। तो उसके लिए मैंने मंगाया है। अच्छा आ गए नेक्स्ट आइटम की तरफ में, जिसका प्राइस है 543 रुपीज़। नॉन स्टिक पैन है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। ये मिल रहा है आपको इसका लीड, ये मिल रहा है आपको स्क्रबर, और यहाँ मिलता है आप एक स्पैचुला छोटा सा, और ये मिल रहा है आपको अरेंज करने के लिए यहाँ पे हैंडल, ठीक है। तो और ये है इसका ढक्कन का यहाँ का
ये ढक्कन में लगने वाला है। तो ये सब कुछ आप अरेंज कर सकते हैं। नॉन स्टिक का है, अच्छा सा गड्ढा है, तो आप इसमें बहुत अच्छी तरह से अपने जो भी किचन के आइटम्स हैं बना सकते हो। तो अच्छा प्रोडक्ट है, प्राइस भी बहुत ही जेन्युइन है, तो इसे आप इंस्टॉल कर लेना। बहुत इजी है, कोई हाथी घोड़ा नहीं है, ठीक है। तो नॉन स्टिक तवा में बहुत सारे लोग सुबह में नाश्ता, चीला वगैरह बनाते हैं, तो वो चिपकेगा नहीं। तो इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करिए, डिटेल मिलेगा, प्राइस स्क्रीन पे दिख जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट आइटम की तरफ में। इसका प्राइस है 677 रुपीज़। ये आ गया आपका यूटेंसिल ऑर्गेनाइजर। ये देखो, ये बहुत काम का चीज़ है। अब आप बोलेंगे सब भी काम का चीज़ है, कोई चीज़ बेकार नहीं है। ए भाई रुको, इस तरह से ऐसे खुल जाएगा। ये देखो, ये इसमें ना जितने भी आपके स्पैचुलास, यहाँ पे चम्मच एंड यहाँ पे छुरी वगैरह सब आप एक साथ रख सकते हो। अगर आपको थोड़ा छोटा चाहिए तो इसको क्लोज करके रख लीजिए, बड़ा चाहिए तो आप इस तरह से खोल सकते हैं। बहुत ही मजबूत आइटम है, बहुत ही बढ़िया आइटम है। मेरे किचन में इतना बड़ा सा है, इतना बड़ा सा है। आपको अगर ये बड़ा चाहिए, मुझे लगा कि स्पैचुलास वगैरह भी रखने के लिए मुझे चाहिए, तो मैंने देखा कि ये बहुत अच्छा डील है भैया, कि आप क्लोज भी कर सकते हैं एंड इसको ओपन भी कर सकते हैं। तो ये बहुत बढ़िया है। तो इसको लेने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन चेक करना है, डिटेल मिल जाएगा एंड प्राइस जो है आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। सारा किचन का जो भी आपका छुरी, चाकू, चम्मच, कांटा जो भी है सब इसके अंदर में आ जाने वाला है। बढ़िया प्रोडक्ट है, बहुत सुंदर है, प्राइस भी बहुत बढ़िया है एंड स्क्रीन पे आपको सारा डिटेल मतलब प्राइस दिख जाएगा एंड डिटेल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो कर लेते हैं आज का प्रोडक्ट का रिवाइज। सबसे पहले तो ये रहा आपका यूटेंसिल ऑर्गेनाइज़र, देन यहाँ आ गया नॉन स्टिक बर्तन, फिर ये आ गया बहुत सुंदर सा टी पॉट, और यहाँ पे आ गया हमारा मॉर्निंग के लिए हैंड वॉश एंड आपका टूथब्रश के लिए ये आ गया, बेलन चकला के लिए यहाँ पे फिर से सेरेमिक का मिल रहा है आपको। ये आ गया किचन के लिए बहुत अच्छा सा आपका वेस्ट जो भी है फेंकने के लिए। यहाँ पे आ गया 2 कप, बहुत प्यारा है। ये टूटा हुआ आया है, कोई दिक्कत नहीं, मैं इसको वापस कर लूँगी। और यहाँ पे मिल रहा है आपको 3 लीफ वाला, आपको छोटा छोटा सॉस वगैरह सर्व करने के लिए। यहाँ पे ब्रेड वाला मिल रहा है एंड ये मेरा क्यूट सा है, बहुत क्यूट लग रहा है ये देखने में। तो ये पॉट जो है एकदम हार्ड एनोडाइज्ड का बना हुआ है, बहुत सुंदर है। तो इसे लेने के लिए फटाफट से जाकर डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, सबको लेने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, डिटेल मिल जाएगा एंड प्राइस आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। इसी तरह के और भी प्रोडक्ट लेकर के फिर से मैं हाजिर हो जाऊंगी। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, टाटा बाय बाय।